पिछले हफ्ते बरसात में देखा था तुम्हें। तब बस स्टॉप पर था मैं। ऐसा नहीं था कि बस के इंतजार में था, बारिश से बचने के लिए मैं वहां पर खड़ा था। वैसे तो बाइक लेकर ही ऑफिस आता जाता हूं। क्या है कि वो मौसम की पहली बारिश थी, इसलिए बैग में रेनकोट नहीं था। एक हाथ में सब्जियों की थैली और दूसरे हाथ में छाता संभाले हुए तुम मेरे सामने से गुजर रही थी। हल्के पीले रंग की सलवार कमीज पहनी हुई थी तुमने। कंधे पर रखा हुआ दुपट्टा हवा में लहराते हुए पहली बारिश में खुद को भिगो रहा था। कई कोशिशों के बाद भी दोनों हाथ बिजी होने के कारण तुम चाहकर भी दुपट्टे को भीगने से बचाने में नाकामयाब हो रही थी। रबर बैंड से कसकर बालों को बांध कर रखा था तुमने। मेरा दिल कह रहा था पास आकर तुम्हारे रबर बैंड को बालों से अलग करके उसे खुलेकर हवा में लहराने दूं, तुम्हारे हाथ से छाता लेकर फेंक दूं और हम दोनों एक साथ बारिश में भीग जाएं। लेकिन किस हक से? दिमाग ने जब हक का सवाल पूछा तब मैंने तुमसे मुंह फेर लिया था। फिर भी कमबख्त, ये दिल माना ही नहीं। 1 साल बाद तुम्हें देखने के बाद दिल में उठी टीस की वजह से मैंने वापस उस दिशा में देखा, लेकिन इस बार तुम्हारे चेहरे को नहीं, नजर जाट की तुम्हारे माथे पर, जहां सिंदूर नहीं था। बिना सिंदूरी मांग देख एक पल के लिए मेरी धड़कनें थम सी गई थीं। फिर हिम्मत जुटाकर गले की ओर देखा जहां मंगलसूत्र नहीं था। तब जाकर मैंने तुम्हारे चेहरे पर देखा, आंखों में दर्द का दरिया, और फीका चेहरा देख मैं अनजाने में ही तुम्हारे दुख का साथीदार बन गया। तुम तो सामने से गुजर गई, बरसात भी चली गई, लेकिन मेरे सामने एक सवाल छोड़कर गई। उस सवाल का जवाब ढूंढने के लिए उसी रात मैंने तुम्हारी उस दोस्त से कॉल मिलाया था जो कॉलेज के दौरान हमारी क्लासमेट हुआ करती थी। उसने कहा 2 महीने पहले रोड हादसे में तुम्हारे पति की जान चली गई। जानकर दुख हुआ। उस दिन से लेकर आज तक हर शाम उसी बस स्टॉप पर खड़े रहकर तुम्हारे आने का इंतजार करता हूं। उम्मीद है कि कभी ना कभी, किसी ना किसी दिन बरसात में छाता संभालती हुई वापस दिख जाओगी तुम। जिस कास्ट की वजह से तुम मेरी ना हो सकी थी, उस कास्ट, उस समाज को छोड़कर कहीं दूर अनजान शहर में बस जाने का फैसला मैंने तुम्हारी शादी के दिन ही कर लिया था। कंपनी के एचआर को ईमेल करके उसी रात मैंने ट्रांसफर का रिक्वेस्ट भेज दिया था और हफ्ते भर में ट्रांसफर भी हो गया था। नए शहर से लगाव नहीं था मुझे। नया शहर, अनजान रास्ते, अनजान लोग, लेकिन मुझे रहना पड़ा क्योंकि किसी और के साथ तुम्हें बार बार देख हर रोज खुद को मरता हुआ नहीं देख सकता था मैं। लेकिन मेरी किस्मत तो देखो, तुम भी इसी शहर में रहती हो। मैं नहीं जानता तुम इस शहर में कब आई, कैसे आई। बस इतना जानता हूं, हमारे बीच का फासला शहर के एक लेन से गुजरकर दूसरे लेन में जाने के लिए रुकी हुई ट्रैफिक जितना ही है। जिस दिन तुम्हें इस शहर में देखा था, उस दिन से इस शहर से इश्क हो गया है। मेरा वक्त तो आज भी वहीं पर रुका है जहां तुमने कहा था मेरी शादी तय हो गई है। मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत आज भी तुम ही हो। मुझे फर्क नहीं पड़ता कि तुम्हारी एक बार शादी हो चुकी है, तुम किसी और की थी। जब तक तुम किसी और की थी, मैंने भी फासला बनाए रखा, ना तुमसे मिलने की कोशिश की, ना कभी बात करना चाहा, पूरी तरह से तुम्हारी जिंदगी से दूर रहा। लेकिन अब सब जानकर मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता। तुम्हारे चेहरे पर छाई उदासी के बादल नहीं देख सकता। मेरे इश्क के बादलों से गिरती हुई प्यार की बरसात में भीगो देना चाहता हूं तुम्हें फिर से। नहीं जानता, पूछकर मैं ये ठीक कर रहा हूं भी या नहीं। मुझसे शादी करोगी?